Hello everyone, myself Mangesh Dharme, lecturer in Mechanical Engineering Department, NIT Polytechnic Nagpur. Today we start the second unit, that is Process Engineering, and today topic of discussion is Introduction to Production and Supply Chain Management. Learning outcome of today's lecture are, students are able to know the basic of production and supply chain management. The various PO that we achieve in today's lecture are PO1, PO2, PO5, PO6, PO7 and PSO2. Now we see what is meant by production. Production kya hota hai? It is the process of converting raw material into finished goods and services. Production is an organized activity of converting raw material into useful product by organized utilization of natural sources, man, money and material. जैसे यहाँ पे ये दिख रहा है आपको worker दिख रहा है, मतलब man आ गया. Then ये सभी machinery को लेने के लिए money आ गया. Then यहाँ से material पे क्या हो रही है? Processing हो रही है. तो इससे क्या हो रहा है? ये raw material convert हो रहा है finish good. Okay? So that is nothing but the production. In simple word, raw material को finished good में convert करने के process को क्या बोलते हैं? Production. Here we see the production system with the block diagram. जैसे यहाँ पे input में क्या दे रहे हो आप production में? That is raw material, main, machine, power, energy, plant and facilities. Then प्रोडक्शन में क्या हो रहा है? वेरियस ऑपरेशन प्रोसेस, इंस्पेक्शन, स्टोरेज एंड प्रोडक्शन. और आउटपुट क्या मिल रहा है आपको? प्रोडक्ट और सर्विसेज और फिनिश गुड. दैट इज द सिंपल ब्लॉक डायग्राम ऑफ द प्रोडक्शन सिस्टम. जैसे आप यहाँ पे अभी एनिमेशन में देख रहे हैं, यहाँ पे आप क्या दिख रही है आपको? मोल्ड ओपन. यहाँ पे आप डाल रहे हो प्लास्टिक के ग्रैन्यूल्स. Then we are applying the heat, that is called as a production process. और जो output मिल रहा है और finished good मिल रहा है, that is a mold. Okay? So this is a one example of the production process. ये मिल रहा है आपको finished good. मतलब input is a plastic powder, process is a molding. Okay? That is the operation. और output or finished good is a mold that we are getting here. Okay, that is the simple production system with a block diagram. Now we see various factors of production. So factors of production मतलब क्या होता है? जो factor production पे affect होंगे, production को affect करेंगे, उसी को क्या बोलेंगे आप? Factor of production. तो यहाँ पे जैसे दिख रहा है आपको, the factors of production refers to the resources needed to provide good on services to customer. In a business, the factors are also called as input, called as land, labor, capital and enterprises. So land, labor, capital and enterprises, these all are the factors of production. जिसके वजह से क्या हो रहा है? Raw material are converted into the finished good. Now in the next slide, we are seeing one by one factor. First one is the land. तो लैंड क्या होता है? इन ब्रॉडर सेंस लैंड कंप्राइजेस ऑल द नेचुरल रिसोर्सेज विच कैन बी यूज फॉर जनरेशन ऑफ द गुड. इट इंक्लूड अर्थ, सनलाइट, वाटर, एयर, मिनरल्स एंड कोल. जैसे यहाँ पे आपको ये लैंड दिख रहा है, तो लैंड से ही क्या मिल रहा है आपको? सनलाइट मिल रहा है, वाटर मिल रहा है, एयर, मिनरल, कोल एंड एनी रिसोर्सेज दैट कैन बी यूटिलाइजेशन फॉर क्रिएशन ऑफ गुड और सर्विस इज टर्म एज अ लैंड. मतलब लैंड से ही आपको ये सभी फैक्टर मिल रहे हैं. ओके, एंड इट अफेक्ट द प्रोडक्शन. देन सेकंड फैक्टर कौन सा है? लेबर. एनी ह्यूमन एफर्ट दैट इज मेंटल एंड फिजिकल टेक्स प्लेस फॉर प्रोड्यूसिंग गुड्स एंड सर्विसेज एंड ब्रिंगिंग देम टू मार्केट इज टर्म एज अ लेबर. जैसे प्रोडक्शन में यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, जैसे यहाँ पे आपको ये दिख रहा है लेबर, यहाँ पे भी लेबर, यहाँ पे नर्स, तो ये सभी क्या हो गए? दीज आर द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. ओके, मतलब जो इन्वॉल्व हो रहा है फॉर कन्वर्टिंग द रॉ मटेरियल इनटू द फिनिश गुड. मतलब लेबर इज आल्सो द फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. नेक्स्ट वन इज द कैपिटल. तो कैपिटल मतलब क्या होगा? कैपिटल रेफर्स टू द मैन मेड असेट यूज्ड टू प्रोड्यूस अदर गुड्स एंड सर्विसेज.
मतलब मैनमेड असेट मतलब क्या हो गया, वेल्थ जनरेटेड बाय पीपल पीपल इन टर्म्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फर्दर यूज देम टू प्रोड्यूस मोर वेल्थ इट कैन बी टर्म एज अ कैपिटल। जैसे मशीनरी हो गया, ओके, देन ऑल द इलेक्ट्रॉनिक गुड्स दैट आर यूज फॉर कन्वर्टिंग द रॉ मटेरियल इन टू द फिनिश गुड, इसी को ही क्या बोलेंगे आप कैपिटल। और जो आपके पास असेट है इन कैश, उसी को ही क्या बोलेंगे आप कैपिटल। नेक्स्ट वन इज द एंटरप्राइजेस। एंटरप्राइजेस मतलब क्या होगा, इट इज अ फैक्टर ऑफ कंबाइन प्रोडक्शन दैट कंबाइन ऑल अदर फैक्टर्स। जैसे लैंड है, लेबर है और कैपिटल को जहां पे कंबाइन किया जाता है और रॉ मटेरियल से जहां पे फिनिश गुड बनाया जाता है उसी को ही क्या बोलेंगे आप एंटरप्राइजेस। तो दिस इज ऑल अबाउट द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। नाउ वी सी सप्लाई चेन मैनेजमेंट। सप्लाई चेन मैनेजमेंट कैन बी डिफाइन एज मैनेजमेंट ऑफ फ्लो ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विस। मतलब सप्लाई चेन मैनेजमेंट में क्या करते हैं आप, प्रोडक्ट का फ्लो को एंड सर्विसेज को मैनेज करते हैं। विच बिगिन फ्रॉम द ओरिजिन ऑफ प्रोडक्ट, मतलब वो कहाँ से स्टार्ट होता है सप्लाई चेन मैनेजमेंट, जहां से प्रोडक्ट का ओरिजिन बिगिन होता है। ओरिजिन मतलब जैसे यहाँ पे आपको एग्जाम्पल में दिख रहा है, ये कौन सी इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री का जो ओरिजिन रहेगा वो कहां से रहेगा, कॉटन से ओरिजिन रहेगा। ओके, तो यहां से सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, कॉटन खरीदी करना पड़ेगा इंडस्ट्री को। इंडस्ट्री में कॉटन के प्रोसेसिंग होगा, बाद में वहां पे थ्रेड बनेंगे इंडस्ट्री में, देन उसका कलरिंग होगा, देन ट्रांसपोर्ट होगा और फाइनली आपको फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा, दैट इज द क्लोथ। ओके, तो दैट इज नथिंग बट द सप्लाई चेन मैनेजमेंट। ओके, मतलब स्टार्ट ऑफ प्रोडक्ट एंड एंड ऑफ द प्रोडक्ट, दैट एंड कहाँ पे होगा, जहां पे कस्टमर को आप बेचेंगे, मतलब कस्टमर वो प्रोडक्ट को कंज्यूम करेगा, दैट इज द एंड। तो ये जो सभी प्रोसेस है इसी को ही क्या बोलेंगे आप सप्लाई चेन मैनेजमेंट। नेक्स्ट वन इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो ऑब्जेक्टिव क्या है सप्लाई चेन मैनेजमेंट में, टू मैक्सिमाइज इंप्रूव द ओवरऑल वैल्यू जनरेटेड। ये जितनी भी प्रोसेस हो रही है किस वजह से, किस लिए हो रही है, ये जो आपको फाइनल प्रोडक्ट मिल रहा है इसका वैल्यूएशन बढ़ाने के लिए ये सभी प्रोसेस हो रही है। देन टू मिनिमाइज द टोटल चेन कॉस्ट टू मीट द फिक्स्ड एंड गिवन डिमांड। चेन कॉस्ट मतलब हर एक चेन, यहाँ पे प्रोसेस में जो कॉस्ट लग रहा है उसी को ही बोलेंगे चेन कॉस्ट। तो सप्लाई चेन मैनेजमेंट का पर्पज क्या रहता है, ये सभी कॉस्ट को मिनिमाइज करना। देन नेक्स्ट टू रिड्यूस द प्री एंड पोस्ट प्रोडक्शन इन्वेंटरी लेवल। इसका मीनिंग क्या है, अगर आप बहुत ज्यादा यहाँ पे प्रोडक्शन करोगे और वो स्टोरेज करके रखोगे और वो अगर कंज्यूम नहीं हो रहा है एट द कस्टमर कंज्यूमर लेवल, देन व्हाट हैपेंस, द लॉस विल बियर बाय द कंपनी। तो इसको मिनिमाइज करने के लिए आपको क्या यूज होता है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट। मतलब यहाँ पे फाइनल स्टेज पे कस्टमर से कितना ऑर्डर आ रहा है और उसी के हिसाब से क्या करेंगे आप, ये कंपनी में प्रोडक्शन करेंगे। मतलब आपको ज्यादा से ज्यादा माल यहाँ पे स्टोर करके नहीं रखना पड़ेगा। मतलब इसी का मीनिंग क्या है, टू रिड्यूस द प्री एंड पोस्ट प्रोडक्शन इन्वेंटरी लेवल। देन नेक्स्ट, टू मिनिमाइज द वेरिएंस बाय मींस ऑफ एक्टिविटी लाइक स्टैंडर्डाइजेशन। तो सभी प्रोसेस क्या हो रही है, यहाँ पे स्टैंडर्डाइज हो रही है। देन ग्रेटर लेबर इफिशियंसी। ग्रेटर लेबर इफिशियंसी मतलब आपको क्या मिलेगा, कम से कम जो लेबर है उसमें आपको क्या मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा आउटपुट मिलेगा। अगर कंज्यूमर से आपको ऑर्डर ही नहीं आ रहा है तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, लेबर को वेजेस देने पड़ेगा। लेकिन कंज्यूमर का ऑर्डर देख के क्या करेंगे आप, लेबर को वेजेस देके उनसे उतना काम निकाल के लेंगे, मतलब वहां पे इफिशियंसी ऑफ लेबर क्या होगा, इंक्रीज होगा। दैट आर ऑल आर ऑब्जेक्टिव ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट। Then next one is a concept of supply chain management. So concept of supply chain management is originate from logistic research. It focuses on improvement of flow of material and information between suppliers and customer at the lowest cost and the highest rate. मतलब improvement of flow of material and information, इसका meaning क्या है, जैसे end कौन है supply chain management का, customer है। तो कस्टमर से ऑर्डर लेने के बाद ही आपको क्या बनाना पड़ेगा, प्री इन्वेंटरी और पोस्ट इन्वेंटरी लेवल इन द कंपनी डिसाइड करना पड़ेगा।
प्री इन्वेंटरी मतलब जितना आप रॉ मटेरियल खरीदी करेंगे, और पोस्ट इन्वेंटरी मतलब कितना आपका डिमांड है, कितने कपड़े का आपका डिमांड है उतना ही क्या करेंगे आप स्टोर करके रखेंगे। तो दैट इज द कंसेप्ट ऑफ अ सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो इसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन। मतलब जो डेट दी है कस्टमर ने कि मुझे इतने लॉट चाहिए कोई एक प्रोडक्ट का, जैसे आपको यहाँ पे टी शर्ट दिख रहा है, तो इस टी शर्ट का मुझे एक महीने में इतना लॉट चाहिए, मतलब अगर उसको उतने पीरियड में वो लॉट मिल गया तो कस्टमर क्या होगा, सेटिस्फाइड होगा, यहाँ पे क्वालिटी भी क्या होंगी, इंप्रूव होंगी। तो दैट इज ऑल अबाउट द कंसेप्ट ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट। देन नेक्स्ट वन, नेटवर्किंग, लिंकेज, मटेरियल एंड इंफॉर्मेशन फ्लोज आर द सेंट्रल कंसेप्ट ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट इन द ग्लोबल मार्केट टूडे। मतलब नेटवर्किंग मतलब दोनों का नेटवर्क होना चाहिए, लिंकेज मतलब दोनों जो प्रोसेस हो रही है यहाँ पे लिंकेज होना चाहिए, मटेरियल एंड इंफॉर्मेशन फ्लोज मतलब मटेरियल और इंफॉर्मेशन क्या होना चाहिए, यहाँ पे फ्लो होना चाहिए। द यूनिट आउटकम दैट वी अचीव इन टूडेज लेक्चर आर, अप्लाई द प्रिंसिपल ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट इन द गिवन इंडस्ट्रियल एंड डोमेस्टिक एप्लीकेशन। समरी ऑफ टूडेज लेक्चर, टुडे वी सी द प्रोडक्शन कंसेप्ट, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन एंड सप्लाई चेन मैनेजमेंट। प्रोग्राम आउटकम दैट वी अचीव इन टुडेज लेक्चर आर PO1, PO2, PO5, PO6, PO7, सिमिलरली PSO2। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आस्क इन MSBT एग्जाम आर, डिफाइन प्रोडक्शन, एक्सप्लेन प्रोडक्शन सिस्टम विद ब्लॉक डायग्राम, ऑल्सो गिव टू एग्जाम्पल, explain factors of production, define supply chain management, state objective of supply chain management, explain the concept of supply chain management. In next lecture we see process engineering and line balance. Thanks. For any query, contact to this number.